अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कंट्रा कैप्सूल के बारे में। कंट्रा कैप्सूल बेसिकली दो किस्म के इंग्रेडिएंट पर मुश्तमिल होता है। नंबर एक, डिक्स्ट्रोमेथोर्पम। ये खांसी की रिफ्लेक्स को दिमाग में रोकती है, जिससे खांसी से फौरी आराम मिलता है। नंबर दो, गाइफिनासिन। ये बलगम को पतला करके सीने में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद देती है। कंट्राक्टिवेक्स को आम तौर पर खांसी में आराम पहुंचाने के लिए, ख़ास तौर पर आम ज़ुकाम की वजह से होने वाली खांसी, सीने की जकड़न को दूर करने के लिए और बलगम को पतला करके बाहर निकालने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसको इस्तेमाल करने का तरीका: एक कैप्सूल दिन में 3 मरतबा खाने के बाद में।